मैं हूँ महेश। तो आज हमारी फर्स्ट टाइम वीडियो है। तो गाइस आज हम बनाने वाले हैं एक पेपर प्लेन। तो गाइस आज हम पेपर प्लेन बनाने वाले हैं। तो गाइस पहले आपने कुछ इस तरीके का चार्ट पेपर लेना है, या आपको कुछ दिख रहा होगा यहाँ पर चार्ट पेपर। तो गाइस पहले आपने चार्ट पेपर लेकर क्या करना है, उसको इस तरीके से ऐसे फोल्ड करना है। इसको इस तरीके से ऐसे फोल्ड करना है, ऐसे। ठीक है गाइस, ये बराबर होना चाहिए पूरा का पूरा। ओके, तो ये बराबर हो चुका। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे प्रेसिंग कर देनी है पूरी। तो अच्छे से प्रेस कर देना यहाँ से। फिर गाइस क्या करना है कि आप जो ऐसे खोलते हो, ऐसे नहीं खोलना है। पेपर को फोल्ड करने के बाद आपने ऐसे कर पेपर को, ये जो है ना, ऐसे नहीं, इसको थोड़ा ऐसे कर देना है। फिर उसके बाद ऐसे भी नहीं खोलना, इसको ऐसे करना है, ठीक है। फिर इस तरीके का पेज मिलेगा। और उसके बाद आपने क्या करना है कि इसको ऐसे फोल्ड कर देना है। इधर आपको कुछ तरीके से दिख रहा होगा। तो गाइस एक्चुअली ना हम घूमकर वापस आने वाला प्लेन बना रहे हैं। तो गाइस ये पहले आपने ऐसे कर दिया, फिर उसके बाद आपने इधर की साइड ऐसे कर दिया। तो कुछ आपको इस तरीके का पेज मिल रहा होगा। फिर उसके बाद आपने पेपर को इस तरीके से कुछ फोल्ड कर देना है। पेपर आपको कुछ ऐसा दिख रहा होगा यहाँ पर, ठीक है। तो गाइस उसके बाद आपने इस लाइन के बराबरी हिस्से तक आपने ऐसे कर फोल्ड करना है पेपर। फिर उसके बाद गाइस आपने दूसरा पेपर उठाकर भी फोल्ड कर देना है। तो अगर आपका ये सब हो जाए तो उसके बाद आपने पेपर को, ये जो नोक होगी, इसको ऐसे फोल्ड कर देना है। फिर उसके बाद आपने पेपर को ऐसे फोल्ड कर देना है। फिर उसके बाद ऐसे फोल्ड करना है। फिर उसके बाद ऐसे फोल्ड कर देना है। तो गाइस अगर आपका ऐसे हो जाए फोल्ड, तो आपको कुछ ये चीज़ देखने को मिलेगी। पर रुकिए गाइस, आपको पता क्या करना है गाइस, ऐसे फोल्ड करने के बाद आपको एक स्टेप और करना है। ये हमारा लास्ट स्टेप है और उसके बाद हमारा प्लेन बनकर तैयार हो जाएगा। इसको ऐसे कर देना है फोल्ड, फिर इसको ऐसे बंद कर देना है। फिर इसको यहाँ से भी वही स्टेप करना है, सेम टू सेम। इसको भी यहाँ से फोल्ड कर देना है। फिर उसके बाद आपने ये और ये हिस्से खोल देने हैं, ऐसे ऊपर को होने चाहिए। फिर उसके बाद हमारा घूमकर वापस आने वाला प्लेन बनकर तैयार है। तो हेलो, तो गाइस और ये प्लेन बनकर तैयार है। तो गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक का बटन जरूर से दबा देना और अगली वीडियो के लिए तैयार रहना।